एक सूखी झील की दरारों में एक नन्हा कमल का बीज हवा से आ गिरा। आसपास बस धूल और पथराई मिट्टी थी। बारिश का नामो निशान नहीं था। पास ही एक नन्हा पक्षी रोज अपनी चोंच से कुछ बूंदे पानी की गिरा देता। धीरे धीरे उस बीज ने अंकुर फोड़ा और सालों में वहां एक सुंदर कमल खिला। पक्षी उसके पास मंडराने लगे और झील फिर से जीवंत हो उठी। नन्हा पक्षी रोज उस फूल के नीचे विश्राम करता, लेकिन एक सूखा आया और झील फिर दरक गई। कमल मुरझा गया। नन्हा यह सब देखकर बहुत उदास हो गया। कुछ समय बाद वहीं से एक नया कमल अंकुरित हुआ। नन्हा पक्षी मुस्कुराया और उस पर पानी डालने लगा और उसके बाद रोने लगी, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।